नमस्कार श्रोता बंधु सृजन सुरभि को आपण मानकु स्वागत। आज आसंतु आम भारतीय संस्कृति रे घंटीर महत्व विषय रे किछि कथा सुनिबा। आम भारतीय संस्कृति रे घंटी को महत्वपूर्ण स्थान दिया जाइछि। यह साधक पई एक साधन। घंटी चेताई दिए तू घट नुहे, घट मध्यरे थिबा नाद ब्रह्मर संतान। नाद ब्रह्मरु ही सृष्टिर उत्पत्ति। क्रांतदर्शी ऋषिमानंक मतरे शब्दस्य परिणाम धयमित्याम्नाय विदो विदुः, अर्थात संसार शब्दर परिणाम अटे। शब्द ब्रह्म, सगुण ब्रह्म एवं नाद ब्रह्म तथा शब्द तत्वर प्रतीक घंटी घटकू दिव्य चेतना प्रदान करे। स्नायुतंत्री उपर यार यथेष्ट प्रभाव रही थाए। कूलकुंडलिनी शक्तिर जाग्रत पई यार आवश्यकता अपरिहार्य। चीन देशर दार्शनिक माने मनर स्थिरता और एकाग्रता पई विंडो चाइम नामक एक घंटी व्यवहार करिथांती। सतर्कतार निदर्शन स्वरूप यहाकू प्राक कालरू ए पर्यंत व्यवहार करा जाउछि। रेलवे स्टेशन, दमकल केन्द्र, शिक्षानुष्ठान और जेलखाना इत्यादि रे मध्य यार व्यवहार रहिछि। घंटी ध्वनिर प्रभाव रे राक्षस, पिशाच, बेताल और सरीसृप इत्यादि नाश होइथांती। कथित अछि राक्षसाश्च पिशाचाश्च बेतालाश्च विनायकाः नास्यन्ति घंटा शब्देन। मनुष्य पई रोग जीवाणु गुड़िक राक्षस सदृश। एही घंटी ध्वनिर प्रभाव रे जीवाणु गुड़िक विनिष्ट होइथांती। एही ध्वनि जीवनी शक्ति प्रेरक। शरीर रे थिबा आसुरी प्रवृत्तिर विलोप घटी दैवी भावना जाग्रत होइथाए। एहा मंगलर विनाश और संपद वृद्धि रे सहायक होइथाए। मानव सभ्यतार विकास, वर्धन और रक्षण रे एहार गुरुत्वपूर्ण भूमिका रहिछि। हृदयर जड़ता दूरीभूत करी स्रष्टांकर सत्ताକୁ उपलब्ध कराइबारे घंटी ध्वनिर प्रभाव रहिछि। एणु आद्ये धूपे च दीपे च नैवेद्ये शंखशोधने स्नाने निराजने चैव सप्त घंटा प्रकीर्तिता, अर्थात देव उपासना आरंभरे धूप दीप नैवेद्य अर्पण, शंखशोधन, स्नान, निराजना अर्थात आळती 7 गोटी स्थान रे घंटीवादन करा जाए। आत्मसचेतनता तथा मनर एकाग्रता पई मंदिर रे झुलुथिबा घंटीवादन करा जाई थाए। घंटीवादन पूर्वरु गंध पुष्प अक्षत द्वारा ओम हुं जगत घंटात्मने नमः मंत्र द्वारा घंटी पूजा करा जाई थाए। एहा परे ओम गजध्वनि महानाद घंटा रूप नमधुस्तुते मंत्र पाठ करी घंटी को नमस्कार करा जाए। ओम गजध्वनि मंत्रमतः स्वाहा मंत्र पढ़ी घंटी को धीरे धीरे वादन करा जाए। घंटीर ध्वनि 3 भागरे विभक्त, यथा नाद, महानाद और अतिनाद। नाद द्वारा दिव्य चेतना और शांति मिलुथिबा बेले महानाद द्वारा भय जाग्रत हुए एवं अतिनाद द्वारा कौनसी फल मिले नहीं। घंटी वादन मधुर, स्निग्ध, चित्तस्पर्शी और हृदयबोधक हेबा उचित। टीणी 3 थर, टण 5 थर, टिणिंग 7 थर और घृण घृण 14 थर वादन करिबा विधेय। घंटी साधारणतः 12 पळ बा 24 पळ हिसाब रे निर्मित होइथाए। तार अर्धरे शिखरटी थाए। तार कंठ 1 अंगुल बा अर्ध आंगुल, तार जिह्वा 4 आंगुल होइथाए। घंटीर उपरी भागरे चक्र, त्रिशूल, शंख, पद्म, वृषभ और गरुड़ एहिपरि रूप रही थाए। गरुड़ और चक्र चिन्ह शोभित घंटी वादन द्वारा जन्म मृत्युर भयनाश होइथाए। साधारणतः देवालय रे पूजापाठ समय एई 2 चिन्ह शोभित घंटी व्यवहार करा जाइथाए। घंटीर निर्माण कौशल, वादन प्रणाली विज्ञान सम्मत तथा ध्वनि तत्व संबलित। प्रभात और संध्या समय घंटी ध्वनि अवश्य करा जिबा उचित। कठोपनिषद रे कथित अछि आत्मानं रथिनं विधि शरीरम रथमेवतु। शरीर हेउछि एक रथ, आत्मा हेउछि एई रथर रथी। एही शरीर रथ
ବା ଦେହ ଦେବାଳୟରେ ମଧ୍ୟ ଘଣ୍ଟି ଅହରହ ଆପେ ଆପେ ବାଜୁଛି। ଏହି ଓଙ୍କାର ଧ୍ୱନି ସହିତ ନିଜକୁ ସମତାଳ କରିପାରିଲେ ଆମେ ଶବ୍ଦ ବ୍ରହ୍ମସ୍ୱରୂପ ଅଖଣ୍ଡ ସଚ୍ଚିଦାନନ୍ଦଙ୍କ ଦିବ୍ୟସ୍ୱର ଶୁଣିପାରିବା। ଜାଗତିକ ସୁଖ ଦୁଃଖର ଊର୍ଦ୍ଧ୍ୱକୁ ଗତି କରି ପ୍ରଶାନ୍ତି ଜଗତ ଅଭିମୁଖେ ଅଗ୍ରସର ହେବା। ଅନ୍ତରରେ ପରମାତ୍ମା ରୂପେ ବିରାଜିତ ପରମବ୍ରହ୍ମ ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କର ଦର୍ଶନ କରିପାରିବା। ଘୋର ଧ୍ୱଂସର ଆବାହନ କରୁଥିବା ବିପଥଗାମୀ ମଣିଷ ସମାଜକୁ ଘଣ୍ଟି ସତର୍କ କରାଇଦେବା ସଙ୍ଗେ ସଙ୍ଗେ ଦିଗ୍ଦର୍ଶନ ପ୍ରଦାନ ପୂର୍ବକ ଆମ ଭାରତୀୟ ସଂସ୍କୃତିରେ ଅନନ୍ୟ ସ୍ଥାନ ଅଧିକାର କରିଛି। ଶ୍ରୋତାବନ୍ଧୁ, ଘଣ୍ଟିର ମହତ୍ତ୍ୱ ବିଷୟରେ ତ ଶୁଣିଲେ, ଆପଣଙ୍କୁ କେମିତି ଲାଗିଲା ମତାମତ ମାଧ୍ୟମରେ ଜଣାଇବାକୁ ଅନୁରୋଧ ରହୁଛି। ନମସ୍କାର।